नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आई होप आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, हेल्दी एंड हैप्पी होंगे। तो दोस्तों, आज जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ वो कहीं से कहीं तक मेरे कंटेंट की नहीं है। मैं क्लियर बोल दूँ, मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोल रही हूँ इस बात में। और दूसरी सबसे बड़ी बात, मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं जो बार बार मुझे रिक्वेस्ट करते हैं कि मैम ये वीडियो बनाओ, ये वीडियो बनाओ, जो कि मैं पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 बना चुकी हूँ। लेकिन दोस्तों, एक चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। जैसे आप लोगों को इस टाइप की चीज़ें पसंद है ना, मेरे और भी सब्सक्राइबर हैं, मेरी और भी यूट्यूब फैमिली जिनको ये सब चीज़ें करना बिल्कुल पसंद नहीं, क्योंकि वो मुझसे इतना प्यार करते हैं ना कि वो मुझे तकलीफ़ में देख ही नहीं सकते। तो आप लोगों के लिए मैंने वीडियोस बनाई हैं, ना चाहते हुए भी मन के ऊपर, क्योंकि आप रिक्वेस्ट करते हो और आप मेरे से उम्मीद करते हो, तो इसलिए मैंने बनाई। लेकिन आप लोगों से हाथ जोड़ के प्रार्थना है, अब की बार प्लीज़, चाहे लाइव हो चाहे कमेंट हो, प्यार देना आपकी मर्ज़ी है, मैंने मेहनत की है। और ये जो रिक्वेस्ट है, स्पेशली संगीता जी, आपने कहा था ज्योति जी कि मैम ये लास्ट वीडियो बना देना प्लीज़। मेरे लिए आप भी उतने ही महत्वपूर्ण हो जितने सब हैं, तो इसलिए मैंने एक लास्ट वीडियो ये वाली बनाई है इस टॉपिक पे। नेक्स्ट टाइम कोई भी अगर मुझे ये रिक्वेस्ट करेगा कि आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाओ, तो मैं बिल्कुल नहीं बनाऊंगी, क्योंकि आपकी खुशी के लिए मैं अपनी हेल्थ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकती। और अगर आप लोग मुझसे प्यार करते हो तो जो भी मेरे अंदर टैलेंट है आप उससे भी प्यार करोगे, है ना। तो यही उम्मीद करती हूँ कि आप ज़िंदगी भर मेरा साथ देंगे और मुझे आगे बढ़ने में सहायता करेंगे। तो दोस्तों, ये इस टॉपिक का लास्ट वीडियो होगा। मैं पहले ही क्लियर कर दूँ, बाद में ये ना हो मैम प्लीज़ लास्ट बना दो, या दीदी प्लीज़ आखिरी बना दो। दीदी बहुत अच्छा लगता है, बहुत व्यू आते हैं, अच्छे व्यू आते हैं, लोग कमेंट करते हैं, लोग आपसे जुड़ते हैं। देखो, आप लोग मेरी चिंता करते हो, मुझे मालूम है, आप चाहते हो कि मुझे सफलता मिले, उसके लिए भी मैं बहुत आभारी हूँ आप लोगों की। लेकिन दोस्तों, एक चीज़ छोटी सी, थोड़ी सी सोचिए कि जो लोग मुझसे प्यार करते हैं वो तो मुझे वैसे भी देखेंगे ना। ऐसा तो नहीं है कि मैं कोई एक पर्टिकुलर कोई वीडियो बनाऊंगी तो ही वो मुझे प्यार करेंगे। वो तो मुझसे प्यार करते हैं ना, मेरे कंटेंट से प्यार करते हैं ना, इसीलिए तो मेरे चैनल पे आए हैं। तो रही व्यू की बात, मैं मानती हूँ एकदम से व्यू नहीं आएंगे, समय हर चीज़ में लगता है। जो मेरा कंटेंट है, ऐसे कंटेंट क्रिएटर बहुत सारे हैं, तो मैं सबसे पीछे चल रही हूँ, ये बात मैं जानती हूँ अच्छे से कि वो लोग मुझसे बहुत आगे निकल गए हैं। और यूट्यूबर की लाइफ कितनी ज़्यादा बिजी लाइफ होती है ना, ये मैं आप लोगों को एक्सप्लेन भी नहीं कर सकती हूँ। हम लोग टाइम निकाल के आपका एंटरटेनमेंट करने के बारे में सोचते हैं, हम टाइम निकाल के आपको ऐसे ऐसे टॉपिक लेकर आते हैं जो हर किसी की लाइफ में कॉमन होता है। मैं साड़ी स्टाइल सिखाती हूँ, रीयूज़ आइडियाज़ देती हूँ। आप कभी अपने आप से सोचिए, क्या एक ही साड़ी को कई लोग ऐसा नहीं करते, अरे ये तो पहन ली, ये तो वहाँ पहनी थी, उसने देख ली, अब क्या करें, दोबारा कैसे पहने, 4 लोग देख चुके हैं। लेकिन उसी साड़ी को मैं आइडियाज़ देती हूँ रीयूज़ कैसे करें, है ना। तो उससे काफ़ी लोगों को आइडिया मिलता है कि नहीं, हम एक ही कपड़े को मल्टीपल तरीके से पहन सकते हैं और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि हमने ऐसा पहना। स्पेशली लहंगा हो गया, सूट हो गया, साड़ी हो गई, बहुत सारी चीज़ों को मैं रीयूज़ करने के आइडियाज़ देती हूँ। तो दोस्तों, जो मेरा कंटेंट है, जो मेरी रियलिटी है, जिसे करने में मुझे खुशी मिलती है, वो चीज़ मैं करना चाहती हूँ और मैं चाहूँगी कि आप लोग वो चीज़ करने में मेरा साथ दो। तो दोस्तों, फिर से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि अब ये वाली रिक्वेस्ट मुझसे प्लीज़ मत करिएगा। और फिर आप, मैं ना करूँ तो आपको बुरा लगेगा, ज़ाहिर सी बात है, क्योंकि बहुत से नए लोग भी आते हैं, वो भी उम्मीद करते हैं। तो ये इस टॉपिक का आखिरी वीडियो है, बहुत बार रिपीट कर चुकी हूँ, एक बार और आप मेरी बात सुनिए। और आज जो मैंने ये स्नीजिंग, कफिंग और नोज़ ब्लोइंग चैलेंज बनाया है, 4th पार्ट, तो ये भी मैं क्लियर कर दूँ ना, मैंने कोई दवाई, पाउडर या कुछ भी खट्टा ऐसा कुछ भी यूज़ नहीं किया, मैं करती भी नहीं। जो मेरे और सब्सक्राइबर हैं उनको भी मैं ये मैसेज दे रही हूँ, मैं ये वाला टॉपिक करती भी नहीं, क्योंकि मैं ऑलरेडी मना कर चुकी हूँ कि मैं अब नहीं करूँगी। लेकिन मैंने इसलिए किया कि मुझे रियल में बहुत कोल्ड हो गया है, बहुत ज़्यादा।
ना मुझे खांसी भी हो रही है, मुझे छींकें कंटिन्यू आ रही, छींक छींक के मेरे गले में दर्द हो गया। तो मेरे दिमाग में आया कि मैं किसी गलत चीज़ को यूज़ करके अपनी हेल्थ से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रही हूँ। सो जो लोग मेरी केयर करते हैं उन लोगों को ये मैसेज दे रही हूँ कि मुझे रियल में कफ है, रियल में मुझे कोल्ड हुआ है और रियल में मैं छींक रही हूँ। इसलिए मैंने सोचा कि लास्ट ये वीडियो बना दूँ। तो प्लीज़ आप लोगों से हाथ जोड़ के और कान पकड़ के सॉरी बोल रही हूँ। नेक्स्ट टाइम ये वीडियो मैं कभी भी नहीं बनाऊँगी। तो जितने लोगों ने बाद में रिक्वेस्ट करी है तो उन सब के लिए ये आखिरी वीडियो है। तो जितना प्यार इस वीडियो को दिया उससे और कहीं ज़्यादा प्यार मेरी और वीडियोस को दीजिएगा। ज़िंदगी भर मेरा साथ दीजिए, मुझे आगे बढ़ाइए और हमेशा मेरी फैमिली का हिस्सा बनकर रहिए। ये नहीं कि इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बना रही तो हम इनको नहीं फॉलो करेंगे, ऐसा मत करो। मेरा एक फॉलोवर भी कम होता है ना, मेरा दिल दुखता है, मेरे को तकलीफ़ होती है। तो मेरा साथ कभी मत छोड़ना। इस वीडियो को भी प्यार देना और सबको देना। जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियोस को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट में अच्छे अच्छे कॉम्प्लीमेंट दो कि मुझे लगे मेरी मेहनत सफल हो गई। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए ये वीडियो मैं स्टार्ट कर रही हूँ। आप लोग देखो और जैसा भी हो मुझे कमेंट में बताना। चलो नमस्कार दोस्तों। आप देख सकते हो मेरी हालत। एक ही बात कहूँगी, जितने लोग ये वीडियोस देख रहे हैं और जितने लोगों को इस टाइप के चैलेंजेस पसंद है उन सबको बोल रही हूँ ये मेरा लास्ट वीडियो है, क्योंकि बहुत सारी रिक्वेस्ट अभी भी आ रही है कंटिन्यू। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि अब इस चीज़ की रिक्वेस्ट मत कीजिएगा, ठीक है। अगर आप लोग सच में मेरे काम को पसंद करते हैं तो मेरे सारे काम को पसंद करेंगे, ठीक है। तो मेरी सारी वीडियोस को प्यार दीजिए और रिक्वेस्ट करनी है तो अलग अलग कीजिए, कुछ और कीजिए। हेल्थ को लेके रिक्वेस्ट मत कीजिए प्लीज़। अगर मेरा साथ देना चाहते हैं तो सही चीज़ में दीजिए, मुझे गलत ट्रैक पर मत लेकर जाइए प्लीज़। हाँ हाँ
अच्छे अच्छे और कुछ होना हो मेरी नाक तो पूरी साफ़ हो जाएगी। ये नाक जुकाम है, कान में भी दिक्कत है। सीरियसली बहुत डिफ़िकल्ट है भाई जुकाम को सह पाना। क्या करना है? गंदगी छींक आने वाली रहती है लेकिन छींक आती नहीं है। पूरा ऐसे लगता है कि अभी छींक आ जाएगी। आंखें एकदम बंद हो जाती है, खुलती नहीं है। नाक एकदम ऐसे लगता है अब छींक आएगी। छींक छींक के गले में अंदर पूरा छिल गया है, दर्द हो रहा है। मेरे को ऐसा ही है, जब छींक आएगी तो बिंदास कंटिन्यू आती है और फिर गले में दर्द होने लग जाता है। ये जो टंग का एरिया है ना, यहाँ पे दर्द होने लग जाता है कि भाई ये क्या ही हो रहा है। और जैसे ही छींकूंगी वैसे ही जाकर फिर क्लीन करो नोज़। यही बार बार करना पड़ता है। बहुत डिफ़िकल्ट होता है भाई कोल्ड में अपने आप को सरवाइव करना। सो डिफ़िकल्ट सीरियसली। अच्छी अच्छी में भी अजीब सा हो रहा है। आँख नहीं खुल पाती ना, और नाक से सांस नहीं ली जाती। बड़ा डेंजर लगता है भाई, बहुत डेंजर लगता है सीरियसली। समझ ही नहीं आ रहा है क्या करूँ, कैसे सांस लूँ अपनी नाक से। नाक सांस लेने के लिए होती है, लेकिन जब नाक में कोल्ड हो जाता है ना सांस ली जाती ना कुछ। बस बार बार जाके क्लीन करते रहो, क्लीन करते रहो। चल बोल शाम। ठीक है, आ रही लेकिन आ नहीं रही है भाई। पता नहीं क्या होने वाला है। बहुत गुस्सा आता है मुझे जब मुझे छींकें आती है, नाक बहती है। बुखार और कोल्ड आपकी हालत ख़राब कर देता है। ये सबसे बड़ा सत्य है जिसको सबको मानना चाहिए। और एक ही चीज़ बोलूँगी भाई, कॉमन चीज़ है, सबको होती है। कोशिश करो गर्मी से आओ तो पंखे में मत बैठो, एसी में मत बैठो। थोड़ी देर रिलैक्स करो, ठंडा पानी मत पियो। थोड़ी देर बाद जो खाना है, जो पीना है वो पियो सीरियसली। हाँ जी।
अभी चला है गरम हो गया। पता नहीं आज अचानक से कैसे मुझे इतनी जुकाम हो गया, नहीं तो होता नहीं है। ना मैंने कोल्ड ड्रिंक पी, ना सुबह से ठंडा पानी पिया, कुछ भी नहीं। बस बाहर एसी चल रहा था, मैं किचन में जाके काम करने लगी। उतनी देर में मेरी हालत ख़राब हो गई। ना तो नाक बहना रुक रहा है और ना आँखें खुल पा रही है। आँखें पूरी आप देख सकते हो कैसे मेरी आँखें बंद हो रही है। भाई सच्ची में ये गर्मी है, ये क्या है, मेरे समझ से बाहर है भाई, जो भी है।